अश्वनी रॉक। ओ पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, अरे चुप रे चुप छमिया, नशा तो दुनिया करती है रे। अरे वो सामा ई डीजे वाला कौन सा नशा करता है? सरदार ई सार गांजा फूका था और कभाव हाउली पा जाई के ठर्राऊ पिया था। ये तो बहुत गंदा नशा करता है रे, बहुत गंदा, बहुत गंदा। बंद हो जाएगा इसका धंधा। हम हैं अश्वनी रॉक डीजे किशुनगंज बोझी वाले। Sound check. अश्वनी रॉक। अरे का बेटवा, हम तो सोच रहे कि हमार बेटवा हीरो है, लेकिन तू तो जीरो निकला चूतिया सारे। हमरे आगे 2 मिनट नहीं टिक पाया बेटवा। सारे हम तुहार बाप ही बाप, नाम याद रखे बेटवा। हम हैं अश्वनी रॉक डीजे किशुनगंज बोझी वाले। कसबे डपोर सारे, जब तोहरे बजावे का सहूर नहीं बा तो काहे मगनी का सामान लाद ले है यहाँ। और वही हाल बा अरे हरी के टटिया गुजराती ताला। अब भाग जा सारे, काहे आपन मुंह करावता काला। दार ससुरा, हम हैं अश्वनी रॉक डीजे किशुनगंज बोझी वाले। सारे लाइन में हम तुहार बाप ही बाप, और बाप के नाते हमारी यही नसीहत यह कि तू घोड़ी हाका, डीजे बजाऊ तोहरे बस का नहीं बा। दांत कंजर सारे, दांत कंजर सारे, दांत कंजर सारे। हम हैं अश्वनी रॉक डीजे किशुनगंज बोझी वाले। मेरे पीछे सारा जमाना और इस जमाने में तू अकेला है, और जिसके दम पे तू उछलता है वो मेरा चेला है। और बेटा तू दिल छोटा ना कर, क्योंकि मैंने तुझे पहली बार थोड़ी ना रेला है। हम हैं अश्वनी रॉक डीजे किशुनगंज बोझी वाले।